तो पशुपालक साथियों एक गाय बिक करके जा रही है। अभी हम बात करते गोविंद भाई से, कहाँ के लिए जा रहे बिक के भैया? कहाँ से आए भैया जी? लाडू के पास पड़ता है। कहाँ? रसूलाबाद। हाँ जी जी जी। कितने की भैया दिया है आपने गोविंद भाई? इसको हमने दिया भैया 58,000 रुपए। अच्छा, संतुष्ट हैं भैया जी? हाँ। अच्छी चेक कर लिया ना? अच्छी लगी? पहली बार आए हैं क्या? हाँ, पहली बार आए हैं। कैसा व्यवहार है भैया का? अच्छा, बहुत बढ़िया है। बहुत बढ़िया है ना? बहुत बढ़िया। कोई दिक्कत वाली बात तो नहीं है? सीधी सादी बच्चियां है सीधी। देखिए ये जा रही है जो बताया इन्होंने, रसूलाबाद ना। बहुत ही अच्छी गाय बिक के जा रही है। ठीक, और कोई गाय बिक